नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका मेरे चैनल मम्मा की कहानियों में। आज मैं आपके लिए जो कहानी लेके आई हूँ वो है छोटी चिड़िया का बड़ा हौसला। एक बार की बात है, एक चिड़िया थी जो अपनी माँ के साथ रहती थी अपने घोंसले में। उसे हमेशा उड़ने में डर लगता था। वो हमेशा उड़ने से डरती थी। उसे लगता था कि वो गिर जाएगी, वो गिर जाएगी। और वो बाकी सभी चिड़ियाओं को उड़ते हुए देखती रहती थी और हमेशा ये सोचती रहती थी, मैं कब उड़ पाऊंगी, मैं कब उड़ूंगी। एक दिन एकदम से तूफान आंधी आए और बहुत तेज तेज हवा चलने लगी, तो जो उनका घोंसला था वो हिलने लगा। तब उसकी माँ ने कहा, बेटा अब तो तुम्हें अपना हौसला दिखाना पड़ेगा, अपनी हिम्मत जुटानी पड़ेगी और तुम्हें आज उड़ना ही पड़ेगा। तो उसकी माँ ने कहा, चिड़िया माँ ने कहा कि तुम अपने पंख फैलाओ और उड़ना शुरू करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तब उसने अपने पंख फैलाए, आंख बंद की, पंख फैलाए और उड़ना शुरू किया। जैसे ही उसने उड़ना शुरू किया, वो थोड़ी देर उड़ी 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 उड़ी, उसे लगा कि मैं गिरूंगी गिरूंगी, लेकिन वो उड़ती गई उड़ती गई उड़ती गई उड़ती गई। और वो थोड़ी दूर पहुंचकर जब वो कहीं पहुंची तो उसे लगा कि अब मैं उड़ पा रही हूँ, तो वो और आराम से पूरे खुले आसमान में उड़ सकी और उसे खुशी हुई कि वो उस दिन उड़ पाई। फिर उसने अपनी माँ को बताया कि माँ आज मैं उड़ सकी, ये सब आपकी वजह से। तो उसकी माँ भी खुश हुई और मुस्कुराई। तो इस कहानी से जो हमें शिक्षा मिलती है वो यही कि हौसला बड़ा है तो कुछ भी हो सकता है। थैंक यू।